दोस्तों गुड मॉर्निंग। सुबह के बज गए 7 और अभी उठा मैं। अभी उठना है और ब्रेकफास्ट करना है, नहाना है, फिर लंच करने के बाद बाइक की सर्विस कराने जाना है। और आज मैं अपने पहले ब्लॉग की शुरुआत कर रहा हूँ। देखते हैं, करते हैं कोशिश कैसा बनता है, कहाँ तक बनता है। ठीक है, मिलता हूँ थोड़ी देर में उठ के फ्रेश होके। हेलो दोस्तों, अब हम लंच करने के बाद जा रहे हैं बाइक की सर्विस करवाने। और मेरे साथ जा रहा है आज हिमांशु को मैं दिखाता हूँ अभी थोड़ी देर में। ये देखो, मैं और हिमांशु जा रहे हैं बाइक की सर्विस करवाने। मिलते हैं गाइस जल्दी आपसे थोड़ी देर में। हेलो दोस्तों, अब हम निकल चुके हैं रूम से बाहर और अब जा रहे हैं बाइक की सर्विस करने के लिए। हेलो दोस्तों, अब हम पहुंच गए हैं सर्विस सेंटर। हमारी बाइक अब थोड़ी देर के बाद अब हम आए हैं थोड़ा बाहर ऐसे ही घूमने, मेगा मार्ट की तरफ जा रहे हैं। हिमांशु बोल रहा है कि कुछ एक शॉपिंग करनी है, इसने पता नहीं क्या लेना होगा, वो हमें भी नहीं पता। वहाँ जाके पता चलेगा क्या क्या चीज़ें पसंद आती है, क्या क्या नहीं आती है। और अब मैं दिखाता हूँ आपको आगे का व्यू। अब हो गए हम अंदर एंटर विशाल मेगा मार्ट के अंदर और दिखाते हैं आपको यहाँ का व्यू। इस साइड चलिए, ये है हिमांशु। हाय बोल दो अंदर आके, हाय। चलो, ये है यहाँ की मार्केट जो है लेडीज़ फ्लोर। अब हम जाएंगे ऊपर ये आगे हम ऊपर वाले सेकंड फ्लोर में दिखाते हैं आपको यहाँ का नज़ारा। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. हार्दिक और हिमांशु है साथ में। इनकी चली है यहाँ पे कुछ एक नकली गन लेके बस लग जाएगी, चोट रन दे। हार्दिक इधर देखो, आप कहाँ आए हैं? बोलो हम आए हैं। उसके बाद अब हंगरी पॉइंट आ गए हैं, साथ में आया है हिमांशु। ओके बाय। अब हम करेंगे यहाँ कुछ खाने पीने का इंतजाम। बेसब्री से इंतज़ार लगा हुआ है यहाँ पिज़्ज़ा का हिमांशु और हार्दिक को। इनको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा इसके लिए। अब जल्द ही आने वाला है इनका पिज़्ज़ा। हार्दिक, आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? बताओ थोड़ा सा, क्या खाना चाहेंगे? वो पिज़्ज़ा खाना चाहेंगे? ओके, इंतज़ार कर रहे हैं। अब आ गया है पिज़्ज़ा और ये टूट पड़े हैं हार्दिक। हिमांशु तो देखो यार, आ गया है पिज़्ज़ा। हेलो दोस्तों, अब हम आ गए हैं भीमा काली टेम्पल। अब यहाँ घूमने आए हैं और घूमना है, झूलना है। हार्दिक इधर देखो, हार्दिक इधर देख, हाय। तो अब हम पहुंच गए हैं भीमा काली माता के मंदिर और अब यहाँ से चले जाएंगे वापिस। बहुत घूम, आज संडे स्पेशल बहुत अच्छा रहा हमारा। हम यहाँ पे आए थे घूमने और बहुत एंजॉय किया। मेरे साथ है हिमांशु हाय बोल दो। अब जाती बार थक चुका है बुरी तरह से झूले में झूल के। और ये है पीछे माता का मंदिर जहाँ हम नहीं जा पाए ऊपर, नीचे से ही वापिस हो रहे हैं। ये है प्रवेश द्वार, यहाँ से अंदर को आते हैं और ये है पूरा नज़ारा। हार्दिक रह गया था पीछे, इसको लाने हिमांशु गया और इसको ले आया है। अब पूछते हैं
भागते हुए रुकने का नाम नहीं ले रहा है, ये बोलता है कि अभी पहुंच गए हैं रूम में अपने। और अभी हिमांशु लेके आया है वहां से कुछ सामान विशाल मेगा मार्ट से। हिमांशु को बुलाता हूँ। हिमांशु आजा जल्दी, देखते हैं क्या लाया है, अनबॉक्सिंग करेंगे फिर उसकी। ओहो क्या लाया है दिखा जरा। ये टोकरी लाया है प्याज टमाटर आलू रखने की। ओहो यही मिली है इसको बंद। और देखते हैं ये है इसके डंडे। और मैंने हार्दिक के लिए एक गन भी लाई है, गन लाई है जिससे मैं कर दूंगा इसको अभी अभी शूट। लेकिन आज तक जीवन दान देता हूँ एक छोड़ के। अब करेंगे हम इसकी कैसे, इसको क्या करते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. अब हमारी यहाँ टोकरी जुड़ के तैयार हो चुकी है, जिसकी अच्छे से हमने मेंटेनेंस कर दी है। और ये हमारी इस तरह से तैयार हो गई है। और अब हम ये लाए थे विशाल मेगा मार्ट से, लेकिन अब यहाँ हार्दिक सो गए आते ही। और अब मैं भी अपने पहले ब्लॉग को यहीं समाप्त करता हूँ दोस्तों। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं गाइस जल्द ही नए ब्लॉग के साथ। बाय।